मिस्टर बीन किचन में शेफ बनके फुल स्वैग में आता है। ऑयल गरम करता है, उसमें चिकन डालता है, फिर फ्रेंच फ्राइज भी। मिस्टर बीन का कुकिंग शो शुरू होता है स्टाइल में चिकन फ्राइज और कॉन्फिडेंस फुल 100%। लेकिन ऑयल ने बोला मैं छूपूंगा नहीं। लेकिन जल्दी हाई ऑयल के बबल्स, स्मोक और केओस स्टार्ट हो जाता है। किचन का लगता है ब्लास्ट हो गया और हुआ बूम। भाई यह मास्टर शेफ नहीं, दिस इज टिकेफ था।